6R के भाई, 6R के देखते हैं भाई। जरा कमेंट सेक्शन बताना कि किसका साउंड अच्छा है एंड लाउड भी भाई साहब। अब पैसा शोर मचाने वाला है। देख सकते हो रीजनेबल प्राइस में भाई साहब। ये है 2019 मॉडल का एंड 6.5 लाख का इसकी आस्किंग प्राइस है। तो अपन को देखते हैं अपन कौन सी लेते हैं। अभी निंजा 400 देखने को मिलेगी एंड यहाँ पे 14R देखने को मिलेगी एंड यहाँ पे अपनी अफरी लिया। हर जगह शेड चेंज कर रही है भाई साहब क्या गाड़ी है। यहाँ पे आपको क्विक शूटर देखने को मिलेगा भाई साहब। यहाँ से डिफेक्टेड थोड़ा सा, यहाँ से पेंट हट रहा है, यहाँ से गिरी होगी तो अपने लाइक मजा आ गया। सोच सकते हैं, प्लान कर सकते हैं जरूर इसको लेने का भी। 10R का क्या होगा इसका प्राइस? ये 1790 की है। जो डॉग है भाई साहब उसको भाई मस्त लगेगा हेलमेट। देख सकते हो भाई ब्रांड न्यू AGV। तो भाई अभी डील डन करते हैं कि कौन सा लेते हैं कौन सा नहीं लेते।